ये मर्सिडीज की 212 गाड़ी है, ई क्लास है, ई क्लास 220 पेट्रोल है, 4 सिलेंडर है। जो इंजन है 271 इंजन है। इसमें प्रॉब्लम ये है, होता ये था कि गाड़ी जब मॉर्निंग में स्टार्ट करते थे, एक तो इंजन से एक नॉइज़ आती थी, कुछ सेकंड के लिए नॉइज़ आती थी, और दूसरी बात जो है ये गाड़ी काफ़ी मिसिंग कर दी थी और कुछ मिनट तक करती थी, होल्ड में करती थी। जैसे जैसे गर्म होती थी गाड़ी एकदम सही हो जाती थी। तो मैं इसको स्कैन किया, स्कैनिंग में जो इसमें फोल्ड कोड आता था P0016 का फोल्ड आता था, P0016 और 17 का कोड आता था। कोड ये था कि इसमें बता रहा था कि इसमें टाइमिंग का प्रॉब्लम है। तो उसके लिए मैं इसको खोला, चेक वेक किया, तो मैं इसका टाइमिंग देखा, बाकी सब देखा, टाइमिंग वगैरह तो ओके है। मोबाइल लाओ मैं बताता हूँ। तो इसका टाइमिंग ओके है। जो इसमें अपने को प्रॉब्लम मिला है ना, ये जो एक्चुएटर है ना, इसका प्रॉब्लम है। तो जैसे कि मैं अभी इसको टाइमिंग पे ले लिया हूँ, हाँ, और मैं दिखा देता हूँ इसमें प्रॉब्लम किधर है। तो पहले मैं क्या करूँगा, इसको ना एक राउंड और मैं घुमा देता हूँ। अभी जो इसका टाइमिंग है ना, आप देख सकते हैं OT पे मैं सेट किया हूँ। ये इसका क्रैंक का टाइमिंग हो गया है, और इसका भी मैं टाइमिंग दिखा देता हूँ। इसका टाइमिंग ना ये वाले का थोड़ा रॉन्ग है। तो पहले मैं एक राउंड और घुमा देता हूँ। तो पहले मैं इसको एक राउंड घुमा लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसका टाइमिंग कहाँ कितना रॉन्ग है, एक्चुएटर में कितना प्रॉब्लम है, और उसके साथ साथ जो है हम इसका टाइमिंग कैसे मिलाते हैं और क्या क्या टूल्स लगते हैं वो सब हम देखेंगे। एक चीज़ और दिखाता हूँ, जब हम इसका चैन घुमाते हैं ना टाइमिंग, तो जो इसका चैन है ना वो जंप होता है। इतना जंप नहीं होना चाहिए, नॉर्मली तो सब में होता है, लेकिन इतना नहीं होना चाहिए। ये कब होता है मालूम है, जब ये स्पॉकेट कट जाता है ना, तब इतना जंप करता है। ये देखो, तो ये जो एग्जॉस्ट वाला स्पॉकेट है ना, इसमें थोड़ा मुझे लफड़ा लग रहा है। ये वाला जो स्पॉकेट है ना, ये स्पॉकेट, इसमें थोड़ा मुझे लफड़ा लग रहा है। हाँ, इसकी वजह से ये चैन जंप हो जा रही है। ये देखो, तो पहले तो घुमा के ले लेता हूँ। ये देखो, अभी घुमाएंगे ना फिर जंप करेगा। ये जंप नहीं होना चाहिए। इसको लगाने के लिए ना हम इसको ना यहाँ पे सेट कर देंगे। ये देखो, तो ये लगाने के बाद ना प्रॉपर अपना मालूम पड़ जाता है कि अपना टाइमिंग कितना रॉन्ग है। हाँ, एग्जैक्ट मालूम पड़ जाएगा। ये देखो, इसमें टाइमिंग जंप होने का चांस नहीं रहेगा। ये देखो, ये है ना अपनी पोजीशन पे हो गया लॉक। बोलते ना कैम की पोजीशन से। अब यहाँ ये लॉक हुआ है। अब हम देखेंगे इसका टाइमिंग कितना रॉन्ग जा रहा है, क्योंकि वो तो अपन मार्किंग के हिसाब से देख रहे थे। ये देखो, अभी भी इसमें काफी रॉन्ग जा रहा है। और ये जो अपना क्रैंक का है, क्रैंक का भी थोड़ा एडवांस बता रहा है। ये देखो। तो खैर, अभी जब ये लॉक होगा, हम इसको लॉक कर देंगे, बोल्ट से टाइट कर देंगे। हाँ, चलो अभी हम ये पोजीशन पे इसको टाइट करेंगे। और ये अभी इतना रॉन्ग बता रहा है। हाँ, मतलब 10 डिग्री रॉन्ग बता रहा है, इसमें 8 डिग्री। तो पहले तो मैं इसको सेट करता हूँ, फिर उसके बाद जो क्रैंक का टाइमिंग है वो भी हम सेट करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं, जैसे कि मैं इसका ना केम का पोजीशन ले लिया हूँ। पहले जैसा अपना ना केम का रॉन्ग था, तो अभी जो केम का लिया हूँ ना, ये मैं पुलर लगा के सेट कर दिया हूँ, है ना। हम इसको इसमें डाल देंगे और हम इसको ऐसा लॉक कर देंगे दबा के, ताकि ये जो हमारा गाइड है ये सटके ना है। तो जैसे ना अभी इसका मैं टाइमिंग सेट कर दिया हूँ। इसका आप देख सकते हैं स्पेशल टूल से आता है, स्पेशल पुलर आता है। ये पुलर अपने को लगाना रहता है, इससे ना केम लॉक करना रहता है। क्योंकि अगर केम नहीं लॉक करेंगे ना, ये इस पॉकेट खोलते समय ना टाइमिंग रॉन्ग हो जाएगा, कंफर्म रॉन्ग हो जाएगा। कितनी बार रहता है ना, हम फिक्स पाने वगैरह से टाइमिंग मिलाते हैं, एडजस्ट करते हैं, लेकिन नहीं हो पाता है। क्योंकि फिर खोलने में, फिटिंग करने में ना, ये बोल्ट खोलने में ना दिक्कत होती है।
तो अभी मैं क्या करूँगा, इसको मैं लॉक कर दिया हूँ और इसका जो टेस्नर है ना, मैं टेस्नर भी खोल लेता हूँ। तो टेस्नर खोलने के लिए यहाँ पे एक सील आता है, वो मैं दिखा देता हूँ। थोड़ा अंदर है, क्या मालूम दिखेगा कि नहीं। पहले वो मैं सील खोल लेता हूँ, फिर मैं दिखाता हूँ, क्योंकि वो सील निकालेंगे, ऑयल सील निकालेंगे, उसके नीचे टेस्नर रहेगा, वो टेस्नर अपने को खोलना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं ये जो इसका ऑयल सील है, ये मैं निकाल के ले लिया हूँ। ये रहा इसका ऑयल सील। अब ये ऑयल सील मैं निकालूंगा, यहाँ पे टेस्नर आता है, तब जाके इसका वो टेस्नर खुलेगा। ये देखो, ये रहा इसका ऑयल सील। तो इसको मैं साइड करता हूँ। ये जो इसका टेस्नर है ना, आप देख सकते हैं यहाँ पे है। इसके लिए ना अपने को ये ऑल्टरनेटर खोलना पड़ता है। ये देखो, ये इसका है टेस्नर। तो अभी ये मैं टेस्नर खोलूंगा, फिर जाके हम इसका ये गाइड खोल सकते हैं, इस पॉकेट जो है, तो जाके हम ये एक्चुएटर खोल सकते हैं। तो अभी उसके लिए मैं क्या करूँगा, खोलने से पहले ये जो बोल्ट है ना, ये दोनों बोल्ट मैं खोल के लूँगा, और ये बहुत ध्यान से खोलना पड़ता है। और ये खोलने के लिए ना इसका स्पेशल टूल्स लगता है। जैसे ये स्पेशल टूल्स है कैम लॉक करने के लिए, वैसे ये भी खोलने के लिए स्पेशल टूल्स है। तो ये जो बोल्ट है ना, ये बोल्ट खोलने के लिए आप देख सकते हैं कुछ T100 करके इसमें एलेंकी लगेगा। ये देखो, ये एलेंकी लगेगा तो जाके हमारा बोल्ट खुलेगा। कोई अदर एलेंकी लगाएंगे, ये वॉल है, ये टाइमिंग को एडवांस रिटायर करता है, ये ऑयल प्रेशर पे चलता है। हाँ, ये टूट जाएगा, इसकी कहानी ख़त्म हो जाएगी, वहीं ये हो जाएगा ख़राब। तो आप देख सकते हैं इसके बीच में होल दिया हुआ है, तो ये जाके खुलता है। ये देखो, तो ये दोनों को मैं लूज़ करके ले लेता हूँ। ये देखो कुछ इस तरीके से रहेगा। तो पहले मैं दोनों को लूज़ करके लेता हूँ, फिर इसका जो है हम टाइमिंग टेस्नर खोलेंगे। वो भी 19 नंबर का वहाँ पे बॉक्स पाना लगता है। पहले इसको हम खोल के लेते हैं। इसके लिए ना अपने को एंटी को लॉक खोलना पड़ेगा और हाथ को ना एकदम स्ट्रेट रखना पड़ेगा। तो जैसे कि इसके बोल्ट को मैं लूज करके ले लिया हूँ, और इसका जो पोजीशन है वो एंटी क्लॉक है, मतलब जो नॉर्मल जो खोलने का पोजीशन रहता है ना, उसी पोजीशन पे ये खुलता है। तो जैसे कि मैं दोनों ढीला करके ले लिया हूँ, तो अभी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका वॉल है। तो मैं एक एक करके निकालता हूँ। और इसका जो टेस्नर है, टेस्नर नहीं खोला हो, वो किसी ने ना उसका बोल्ट सिले किया हुआ है, तो अपने को ना शॉर्टकट में खोलना पड़ रहा है। तो आप देख सकते हैं ये मैंने निकाल दिया, ये अपना फिटिंग वाला है, तो क्या होगा। अभी ये दो स्पॉकेट है, ये दोनों स्पॉकेट में नया डालूंगा। और चेंज कैसे करूंगा, मैं एक एक करके चेंज करूंगा, दोनों साथ में नहीं करूंगा, क्योंकि उसका किसी ने टेस्नर स्लिप किया हुआ है। नहीं तो एक ही बार में दोनों वन शॉट में लग जाता था। अभी कैसा टेस्नर है स्लिप, निकलने वाला नहीं, उसके लिए फिर अपने को इंजन पूरा खोलना पड़ेगा, बाहर निकालना पड़ेगा, अपने को करना ही नहीं है। तो अभी अपने को शॉर्टकट में करना है, एक एक किल्ली में लगाऊंगा। तो अभी ये जो है, पहले ये हम एग्जॉस्ट वाला लगाएंगे, और इनटेक एग्जॉस्ट कैसे पहचानते हो वो भी बता देते। आप देख सकते हैं यहाँ पे EXH लिखा हुआ है, ये समझ जाने का ये एग्जॉस्ट का है। तो अभी इसका जो बोल्ट है, ये बोल्ट मैं लगा के ले लेता हूँ। ये फुल्ली तो अब हम लगाएंगे इसका इंटेक वाला। और इस पे आप देख सकते हैं यहाँ पे INT लिखा हुआ है, तो INT का मतलब इंटेक। बताता हूँ, यहाँ पे ना ये डबल मार्क दिया हुआ है, ये देखो, ये जो डबल मार्क है ना, ये सामने सामने रहेगा, अपोजिट में रहेगा।
और ये जो सिंगल मार्क है जो इसके ऊपर आप देख सकते हैं, ऐसा लकी हिल दिया हुआ है, ये अपना ऊपर साइड रहेगा, आप रहेगा। ओके। बता और आगे बता। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हैं, मैं दोनों एक्चुएटर दोनों स्पॉकेट मैं चेंज करके ले लिया हूँ। और हाँ, ये भी मैं बोलता हूँ, कभी आप लोग ऐसा ट्राई मत करें, ये मेरी लाइफ का पहला काम ऐसा है जो मैं इतना शॉर्टकट में कर रहा हूँ। हालांकि रमजान चल रहा है, रोजा रह रहा हूँ, नहीं तो डायरेक्ट इंजन ही बाहर निकाल के काम करते थे। लेकिन ऐसा शॉर्टकट में क्यों किया? क्योंकि अपने पास टूल्स था, स्पेशल टूल्स था। अगर हाँ आपके पास स्पेशल टूल्स है तो आप भी बेशक काम ऐसा कर सकते हैं। हाँ, अगर आपके पास टूल्स है तो, क्योंकि टूल्स वहां पे लगा दिए, जहाँ बता, यहाँ पे टूल्स लगा दिया हूँ, टूल्स में लॉक कर दिया हूँ। ये देखो, इसको मैं टेस्नर को लॉक कर दिया हूँ। अभी इसमें ना टेस्नर मतलब हिल डोल नहीं सकता, और इसमें चैन ना जंप होने का चांस नहीं है। तो इसकी वजह से ये मैं शॉर्टकट में काम किया हूँ, वरना शॉर्टकट में मैं यही बोलूंगा, आप कभी ट्राई मत करना, नहीं तो इसमें क्या फिर थोड़ा भी बहुत होगा, इंजन डैमेज हो जाएगा। ये दोनों इस पॉकेट का प्रॉब्लम था, ये दोनों हम नया डाल दिए, आप देख सकते हैं। जो डाला हूँ वो फ्रे कंपनी का है, चलता है। अभी फिलहाल के लिए इसको साइड में रखते हैं, और इसको जो है हम टाइट करते हैं। टाइट करके फिर अपना इंजन घुमा के देखते हैं जो हमारा टाइमिंग है वो प्रॉपर आ रहा है कि नहीं। और वो जो स्लीप है उसको तो फिलहाल हम एक हाथ टाइट करके छोड़ देते हैं। और ये अपने से नहीं स्लीप है, ये जो स्लीप है इधर और इसका काम हुआ है, टाइमिंग वगैरह काम हुआ है, क्योंकि इसमें ना टाइमिंग में मार्किंग दिया हुआ है। कंपनी मार्किंग नहीं करती है, कंपनी अपना एरो दे के छोड़ देती है। इस पे ना किसी ने कलर मार्क किया हुआ है, तो हो सकता है अगले ने खोलते समय स्लिप करके ऐसे ही लगा दिया। तो वो एक टेस्ला 9,000 का है, हो सकता है भाई एक्सपेंसिव है, महंगा है, उसकी वजह डाला नहीं, वैसे टाइट करके खोल दिया। और जो स्लीप है खोलने की पोजीशन पे स्लीप है, टाइट की पोजीशन से नहीं है। तो चलो देखते हैं अभी। नहीं तो सोचा था टेस्ला निकाल के काम करेंगे, लेकिन क्या बोलेंगे, ऐसे ऐसे लोग भी हैं काम करने वाले कि काम बढ़ा के अक्सर लोग छोड़ देते हैं। तो हो गया है, हम इसको टाइट करते हैं और उसके बाद हम इसका इंजन घुमाएंगे। पहले मैं इसको टाइट करके ले लेता हूँ। पकड़ना पड़ेगा क्या? नहीं नहीं, बस। अब मैं क्या करूंगा, ये जो इस पॉकेट है हम इसको निकाल लेंगे। अभी इसको पूरा फुल टाइट नहीं मारना है। अब मैं क्या करूंगा, इंजन को एक राउंड घुमाऊंगा। इधर बता। अभी मैं एक ऐसे नॉर्मल नॉर्मल हाथ मारा हूँ, टाइट किया हूँ, पूरा फुल टाइट नहीं मारना है। अभी ना मुझे इस पे एक राउंड इंजन घुमाना है। इंजन इसलिए घुमाना है क्योंकि चैन का जो हिस्सा है ना, ये भाग, ये एकदम ढीला हुआ है, नहीं घुमाएंगे तो बाद में जम कर देगा। तो थोड़ा सा घुमाएंगे, ज्यादा नहीं है। ये बस, ये थोड़ा मैं घुमा दिया, टेस्लर जो हमारा है वो टेस्लर रिलीज हो गया। चलो, अब ये चैन टाइट हो गया है। बस। और ये जो बोल्ट है, टाइट करते समय एकदम ध्यान दे,
थोड़ा भी 19-20 होगा तुरंत ये बोल्ट टूट जाता है। थोड़ा भी हाथ का पोजीशन रॉन्ग होगा ना तुरंत ये टूटेगा। टाइट हो गया है। अब मैं क्या करूंगा, ये जो कूलर है केम का, अब मैं इसको निकालूंगा और इंजन को कम से कम 2 राउंड घुमाऊंगा। अब मैं क्या करूंगा, इंजन को कम से कम 2 राउंड घुमाऊंगा और 2 राउंड घुमाने के बाद हम हमारा टाइमिंग मैच करते हैं, टाइमिंग आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और जो हम इंजन घुमाएंगे क्लॉकवाइज घुमाएंगे। हम देखते हैं जो हमारा टाइमिंग है वो आया कि नहीं। तो एक चीज़ और दिखा देता हूँ, ये टॉर्च पकड़। पहले तो अपने को ना ये मैच करना है, ये जो है ये अभी इस पे आ रहा है, ये दोनों सामने आना चाहिए। थोड़ा पीछे ले लाइट। बस ये तो सामने आया। उसके बाद हमें ये देखना है, ये थोड़ा सा और आएगा। तो आप देख सकते हैं ये जो है, ये दोनों को ना अपने को एकदम सामने लेना रहता है। ये भी दोनों आ गए सामने। अब ये दोनों सामने आने के बाद अब ये एरो अपने को मैच करना है। ये 2 एरो है, ये दोनों एरो आएगा यहाँ पे पीछे। ये देखो ये हो गया केम का पोजीशन, ये इस पे आ गया और ये जो है ये एग्जॉस्ट का इस पे आ गया। और मैं इंजन का दिखा देता हूँ। इंजन का इधर है, ये देखो इंजन का जो है वो अपना 0 टॉप डेड पोजीशन पे, यानी अपना 0 डिग्री पे इंजन का भी आ गया क्रैंक का। तो ये पकड़ लाइट ऐसा। तो ये जो पोजीशन है ये क्रैंक का है। इससे ये होता है कि अपना जो पिस्टन है वो टॉप डेड सेंटर पे है 0 डिग्री पे। और ये जो था ये केम का टाइमिंग है। हाँ, यही प्रॉपर आ गया है। और इस बाद ये जो अपना पीछे का था ये भी दोनों मैच कर गया है। तो यानी ये टाइम है अभी प्रॉपर है, एकदम ओके है। और इसमें जो प्रॉब्लम आता है ये 99 ये दोनों कैम एक्चुएटर कैम स्पॉकेट का आता है। तो चलो अभी मैं क्या करूँगा, बाकी का सब फिटिंग करके ले लेता हूँ। हाँ, उसके बाद देखते हैं मेन जो अपना प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है कि नहीं, क्योंकि स्टार्ट करते समय एक साउंड आता था और दूसरा कैसा था, गाड़ी में काफ़ी मिसिंग था और फॉल कोड बनता था टाइमिंग का, कैम शाफ्ट और क्रैंक शाफ्ट का। तो चलो फिटिंग करते हैं, फिर आगे का देखते हैं। तो अभी जैसे कि फाइनली पूरा मैं कंप्लीट कर दिया हूँ, पूरा फिटिंग करके ले लिया हूँ। अब मैं क्या करूँगा, गाड़ी को सेल्फ मारता हूँ और सेल्फ मार के देखते हैं और उसके बाद कैसा अपने को स्कैन भी करना है
पहले फुल कोड बनता था, ये देखो पहले कैसा ना लॉन्ग क्रैंकिंग भी लेता था, अभी वो लॉन्ग क्रैंकिंग नहीं है, अपना गाड़ी स्टार्ट है, इंजन ना एकदम स्टेबल है, मालूम भी नहीं पड़ रहा है। तो थोड़ा मैं ना इसको चलने देता हूँ, तो अगर स्कैनिंग में देखते हैं, जैसे मैं स्कैनर लगा के लिया हूँ, मेन जो अपना एरर कोड था ना वो देखते हैं, क्योंकि एरर कोड का ना मैं वीडियो नहीं बना पाया था क्योंकि गाड़ी आई थी काफ़ी टाइम पहले, तो स्कैन करके रख दिए थे, देख नहीं पाए थे। लेकिन अभी जो है उसके बाद स्कैनर नहीं लगा है, तो वो चीज़ अभी हम इसमें मालूम पड़ जाएगा। हाँ, तो वो टाइम पे ना डिलीट भी नहीं किए थे, तो आप देख सकते हैं अभी जो है ये सब पुराना है, हालांकि करंट में ही सब बन रहा है। डिलीट कर दूंगा क्योंकि उसके बाद से ना गाड़ी में स्कैनर नहीं लगा है और डिलीट भी नहीं किए थे। तो डिलीट करते हैं, एक बार इग्निशन ऑफ करके ऑन करेंगे, फिर हम फुल कोड को क्लियर करते हैं। ये देखो अभी नो फुल कोड, मेन है अब अपना मालूम पड़ना चाहिए। अब अगर इसमें फुल कोड आएगा तो कुछ ना कुछ इंटरनल रहेगा, और अगर नहीं बनेगा तो समझो अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और पहले कैसा ना गाड़ी कंटिन्यू मिसिंग करती थी, गाड़ी में मिसिंग था। फुल कोड से खैर कस्टमर को लेना देना नहीं है, कस्टमर को क्या मालूम किस चीज़ का कौन सा क्या फुल कोड बनता है, उसका कंप्लेन था गाड़ी पूरा मिसिंग करता था। और वो मिसिंग अभी नहीं कर रहा है, और आप देख सकते हैं नो फुल कोड। वापस से मैं बैक आया, इंजन में आया, ओके किया, ये रीड हो रहा है। कैसा ना पहले कैसा गाड़ी का 3 सिलेंडर काम करता है, गाड़ी पूरा वाइब्रेशन करती है, पहले वैसा होता था। अभी गाड़ी ना एकदम स्टेबल है, मालूम भी नहीं पड़ रहा है कि अपना गाड़ी स्टार्ट है। ये देखो अभी नो फुल कोड, तो वो जो था कुछ फॉल्ट करंट में था, कुछ स्टोर में था। तो कैसा है फर्स्ट टाइम जब अपन काम किया था ना, वो टाइम क्लियर भी नहीं किए थे, सिर्फ स्कैनिंग करके देख लिए थे, अपने को आइडिया आ गया कि ये जो फॉल्ट है ये पार्ट्स का है। हाँ, तो अभी कोई फॉल्ट नहीं है और एकदम स्टेबल इंजन हो गया। और दूसरी बात, पहले का मैं वीडियो नहीं बना पाया था कि मतलब कितना क्या मिसिंग कितना है और फुल कोड का कैसा, फुल कोड तो मैं दिखा दिया। और मिसिंग ऐसा था जैसे एक सिलेंडर काम नहीं करता है, और वो भी कुछ सेकंड था, कंटिन्यू नहीं था, और एक साउंड आता था इंजन से। अभी कोई साउंड नहीं है और कोई एरर कोड नहीं है, तो जो भी अपना प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और मर्सिडीज में ये चीज़ का प्रॉब्लम है, वो जो एक्चुएटर आता ना उसका प्रॉब्लम है। तो अगर आप लोगों के साथ ऐसा है, कभी ये चीज़ डाल के चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं अपनी गाड़ी स्टार्ट है और मालूम भी नहीं पड़ रहा कि गाड़ी स्टार्ट है। हाँ, एकदम स्टेबल है। और पहले कैसा ना मिसिंग करता था, वो मिसिंग सब चला गया। और आप देख सकते हैं अपन ना ये पार्ट चेंज किए, और ये चीज़ ना मर्सिडीज़ का कॉमन है। हाँ, ये चीज़ ख़राब होता है, तो कई बार रहता है ना, बहुत सारे भाई लोगों को नहीं मालूम पड़ता, इसके चक्कर में टाइमिंग चेन वगैरह बहुत कुछ डाल देते हैं। जैसे कि मुझे ही कमेंट आया था, मैं शॉर्ट वीडियो डाला था, बोलते भाई इसका प्रॉब्लम नहीं, टाइमिंग चेन का तो हो सकता है। तो देखो अपना क्या है, अपन किसी की नहीं सुनते, अपने को मालूम है कौन सी गाड़ी में क्या प्रॉब्लम आता है और किस में क्या होता है, वो भी खास करके मर्सिडीज़ में। हाँ, तो बोलने वाले बोलते थे चैन का आता है, उसका आता है, खैर सबकी अपनी अपनी डायग्नोसिस रहती है। मेरे पास जो आता है पहले वो चीज़ मैं चेक करता हूँ, डायग्नोस करता हूँ, तो मैं डिसीजन लेता हूँ काम क्या करना है। हाँ, चैन का रहेगा तो भी मैं चेक करता हूँ चैन बड़ा है कि नहीं बड़ा, हर चीज़ का एक तरीका होता है चेकिंग करने का। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ।